वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज हम माइक्रोवेव का ये स्विच पैनल चेंज करने जा रहे हैं। ये नया पैनल है, इसको हम इसके साथ रिप्लेस करेंगे। तो चले खोल लेते हैं माइक्रोवेव को। इस कीपैड का ये यहाँ पर मॉडल नंबर लिखा होता है। इस मॉडल नंबर के हिसाब से ये कीपैड आपको मिलेगा। इस यहाँ पर लिखा होगा या किसी जगह भी ये मॉडल नंबर इस कीपैड का लिखा होगा। कीपैड अवेलेबल था, कीपैड ले सकते हैं। कीपैड बार इसको क्लीन कर लेते हैं। इसको केरोसिन ऑयल मिट्टी के तेल से हम ये साफ कर लेते हैं सारा। टेप के निशानात हैं तो उसको मैं क्लीन करके फिर आपको दिखाता हूँ। तो अब ये पैनल क्लीन और ड्राई हो चुका है। इसको सबसे पहले हम इस पे स्टिकर उतार के लगा लेते हैं। इस साइड में करते हैं। फिर हमारा पेन इस पे स्टिक हो गया।
के इनको इस इन लॉक के अंदर ग्रिप कराना है। ये ग्रिप हमारी यहाँ लग चुकी है कनेक्टर की। अब हम इसको ऑन करके दिखाते हैं। इस पे ये ऐसी इनपुट लिखा हुआ है, जहाँ पे मैं वाइट लगा देता हूँ इसको ऑन कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं कि ये ऑन हो गया। तो अभी इसकी कीज आप देखें ये काम कर रही है। तो इसको ऑन कराने के लिए हम इसको जंपर करेंगे। तो आप ये देख सकते हैं कीबोर्ड ओके हो चुके हैं। इसको मैं स्टार्ट करता हूँ तो ये ऑफ हो गया है और यहाँ से क्लियर। तो इस तरह से ये हमारा कीबोर्ड ओके हो चुका है। अब मैं इसको वापस माइक्रोवेव में लगाता हूँ, फिर आपको चेक कराता हूँ। तो अब ये माइक्रोवेव बंद हो चुका है। मैंने कंप्लीट इसको बंद कर दिया। मैं आपको ऑन करा के दिखाता हूँ। तो सारे ओके हो चुके हैं और ये वर्किंग कंडीशन। अगर ये आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।